ناظرین, پروگرام جیون کی باتیں لے کر آج پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں اور آپ سب کو سلام کہتا ہوں. میرا ایمان ہے کہ ان پروگراموں سے آپ کے دلوں کو تسلی, خوشی اور برکت ملتی ہے. اگر آپ ان پروگراموں کے بارے میں کوئی رائے دینا چاہتے ہیں, کوئی سوال ہے جو آپ کے ذہن میں ابھرتا ہے, کوئی بوجھ ہے, کوئی بات ہے جس کے لیے چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ مل کر بات کریں یا آپ کے لیے دعا کریں, تو آپ دیے گئے نمبر پر فون کر سکتے ہیں. ہمیں آپ کے ساتھ بات کر کے, آپ کے لیے دعا کر کے بڑی خوشی حاصل ہوگی. کرسمس کا ہفتہ ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ کرسمس مختلف طریقے سے لوگوں کو افیکٹ کرتا ہے. بہت سے لوگ ہیں جو خوشی اور بڑی دھوم دھام کے ساتھ اس دن کو مناتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں جو مایوس ہو جاتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں جو اپنے عزیزوں کو یاد کرتے ہیں جو اس سال ان کے ساتھ نہیں تھے, اور زندگی میں کیا کچھ ہوا جب وہ گزشتہ سال پر نظر دوڑاتے ہیں, تو بہت سی چیزیں ہیں جو انہیں پریشان کرتی ہیں. میرے بہن بھائی, میں آج آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ کرسمس کا جو حقیقی مقصد وہ یہ ہے کہ خدا انسان بن کر ہمارے ساتھ ہمارے لیول پر آ گیا, تاکہ ہم اس کی جو باتیں ہیں ان کو سمجھ سکیں اور وہ ہمارے ساتھ مشابہ ہو کر ہمارے ساتھ کھڑا ہو جائے ہماری مشکل کے وقت میں. اینڈ وین وی نو دیٹ سمبڈی از اسٹینڈنگ ود اس, دا موسٹ پاور فل گاڈ, دین تھنگس کین بی ڈفرینٹ. حالات بدل جاتے ہیں, وہ آ کر ان چیزوں کو جو آپ کے قابو میں نہیں ہیں اپنے کنٹرول میں لے لیتا ہے. اگر آپ اس کو اپنی زندگی کا کنٹرول دیں, دیز تھنگس کین ہیپن ٹو یو. آج کرسمس کی سٹوری میں جو حوالہ جو آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے, اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ کردار ہیں جو ہمیں نظر آتے ہیں اور ان سب پر کرسمس کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے. سب سے پہلے تو ہم دیکھیں گے کہ یہ مجوسی, جن کے بارے میں ذکر بائبل مقدس میں ہم نے سنا ہے, بھائی پیٹر کی زبانی, ہیرودیس بادشاہ کے زمانے میں یہودیہ کے بیت لحم میں یسوع مسیح پیدا ہوا, تو دیکھو کئی مجوسی پورب سے یروشلم میں یہ کہتے ہوئے آئے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے. بہت سے لوگ ہیں جو مختلف قسم کے علم میں بیلیو کرتے ہیں یا اسٹڈی کرتے ہیں, تو یہ جو ایسٹرالوجرز ہیں, یہ جو وائز مین بھی ان کو کہتے ہیں, مجوسی بھی ہم ان کو کہتے ہیں, یہ آتے ہیں ایسٹ سے, بہت مشرق سے, کوئی یروشلم سے 500 سے 1000 میل کے فاصلے پر, اتنا لمبا سفر کر کے ان دنوں میں, اور کیسے آتے ہیں, اپنی سواریاں لے کر, اونٹ ہوتے تھے, اونٹوں پر سوار ہو کر, اور آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ سارا سارا دن اگر اونٹ پر آپ بیٹھ کر سفر کریں گے تو کتنا کٹھن یہ کام ہوگا. لیکن دے ہیڈ سین سم تھنگ, انہوں نے اپنے علم کے حساب سے معلوم کیا کہ یہ ستارہ جو ہمیں مشرق میں نظر آیا ہے, یہ عجیب ستارہ ہے, اور اس ستارے کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ ایک امید کا ستارہ ہے, صبح کا ستارہ, ایک تارہ چمکا ہے, ہم اس کے بارے میں گیت بھی گاتے ہیں, اور یہ تارہ جو ہے وہ دوسرے ستاروں سے, دوسرے تاروں سے مختلف ہے, کیونکہ یہ تارہ کسی بات کی نشاندہی کرتا ہے اور ایک کسی بڑی ہستی کی آمد کی نشاندہی کرتا ہے. تو یہ علم نجوم والے لوگ سارے جو ہیں, ہمیں پتہ لگتا ہے کہ کئی مجوسی وہ نکلتے ہیں یہ بات جاننے کے لیے کہ کیا ہوا ہے, ویئر از دس مین.
तो वो आके बड़ी सादगी से ये कहते हैं कि हम आए हैं यरूशलम में ये पैदा करने के लिए कि यहूदियों का बादशाह, ये जानने के लिए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए हैं। तो सितारे ने उनको बताया उनके इल्म के मुताबिक कि कोई बड़ी हस्ती पैदा हुई है, कोई बड़ा बादशाह पैदा हुआ है। तो ऑब्वियसली वो कैपिटल में आ जाते हैं, इसराइल के कैपिटल यरूशलम में आ जाते हैं, और वहाँ पर तो बादशाह पहले ही एक बैठा हुआ है। सो दीज वाइज मैन हैड अ पर्पस। उनके सामने क्या पर्पस था? उनके सामने पर्पस ये था कि वो जाकर देखें बादशाह जिसके बारे में उन्होंने सुना है कि वो कहाँ है, और जाकर उसको सजदा करें। अब दूसरा जो करैक्टर हम इसमें देखते हैं वो ये है, वो हेरोद का है, बादशाह का। अब उसके लिए एक बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया। उसने कहा कि बादशाह तो मैं हूँ, कौन है जो मेरे मुमलकत में पैदा हुआ है जो बादशाह है? और हम देखते हैं कि तीसरी आयत में हेरोदेस बादशाह ये सुनकर और उसके साथ दूसरे जो उसके मुशीर थे यरूशलम के, बल्कि लिखा है सब लोग घबरा गए, और उन्होंने फिर अपने जो माहिर थे ना, फकीह, और अपने जो सरदार काहिन थे, उनको इकट्ठा किया और कहा कि व्हाट इज़ दिस ऑल अबाउट, कि मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए, क्योंकि उनको भी प्रोफेसी का पता था। प्रिडिक्शन थी तकरीबन 300 के करीब किसी आने वाले की, ऐसे बादशाह की जिसकी सल्तनत का कोई खात्मा नहीं होगा। तो उन्होंने पूछा जायज़ तौर पर, और फिर उनको जवाब दिया गया कि यहूदिया के बैतलहम में, क्योंकि लिखा है कि तू बैतलहम अफराता, यहूदा के इलाके में, यहूदिया यहूदा के हाकमों में हरगिज़ सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक बड़ा सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इसराइल की कलबानी करेगा। तो ये प्रॉफेसी थी खुदावंद यीशु मसीह की आमद के बारे में, उस शहर में, दाऊद का शहर जो बैतलहम है, जिसको हम बैतलहम का मतलब होता है रोटी का घर, जहाँ से रोटी मिलेगी इंसान को उसके जिंदा रहने के लिए, उसकी सस्टेनेंस के लिए। और जीसस जब आए तो उन्होंने फिर कहा एक वक्त ये दावा करके कि आई एम द ब्रेड ऑफ लाइफ, जो मुझसे आकर मुझ पर विश्वास करेगा वो कभी भूखा और कभी प्यासा नहीं होगा। तो दिस इज़ वट वॉज हैपनिंग इन बैतलहम। लेकिन हेरोदेस बादशाह घबरा गया, और उसने फिर जब इल्म जब जान लिया कि ये बैतलहम में होनी चाहिए, तो फिर वो जो थे मजूसी वो वहाँ पर जाते हैं, ये कहकर उन्हें बैतलहम की तरफ भेजा, क्योंकि लिखा है कि इस पर हेरोदेस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था, और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, और जब उसको ढूंढ लो तो मुझे भी आकर बताना ताकि मैं भी आकर उसको सजदा करूं। वह बेसिकली ही डिडन वांट टू, लेकिन वो जानना चाह रहा था कि कहाँ है ताकि मैं उसका कुछ हिसाब किताब कर लूँ। और फिर हम देखते हैं कि उस बादशाह ने परेशानी में हो आकर उन सारे बच्चों को जो 2 साल से कम उम्र के थे मरवा दिया। और ये भी एक और प्रॉफेसी पूरी हुई कि देखो रामा में मातम और खौफ है, क्योंकि लोग अपने बच्चों को रो रहे हैं, माएँ अपने बच्चों को रो रही हैं क्योंकि वो है नहीं है। तो रिलीजियस लोगों ने क्या किया क्रिसमस के मौके पर, उन्होंने तहकीक की और जान लिया कि बैतलहम में कोई पैदा हुआ है। और अब इन वाइज मैन के बारे में हम देखना चाहते हैं कि इन्होंने क्या किया। इन्होंने वो किया जो वो करने आए थे बहुत दूर से, क्योंकि उन्होंने क्या किया, वो सितारे को देखकर नहायत खुश हुए, क्योंकि सितारा जो उन्होंने पूरब में देखा था उनके आगे आगे चल रहा था। सो दिस वॉज ऑल सुपर नेचुरल। पूरब में देखा कोई हजारों सैकड़ों मील दूर, और वो रास्ता जो गाइड करने वाला राहबर सितारा है उनको यरूशलम और फिर बैतलहम वहाँ तक ले गया जहाँ खुदावंद यीशु मसीह मौजूद थे, और उस घर में पहुँच कर, और लगता है जैसे कि 1-2 साल ये लग गए इस वक्त में, क्योंकि बच्चा चरनी में नहीं अब घर में है। और वहाँ पर जाकर उन्होंने उस बच्चे को देखा और उसके आगे गिर कर सजदा किया, और अपने डब्बे खोल कर सोना और मोर और लोबान उसको नज़र किया। और हेरोदीस के पास फिर न जाने की हदायत ख्वाब में पाकर वो दूसरी राह से अपने मुल्क को रवाना हो गए। सो व्हाट डिड दीज वाइज मैन डू, इन्होंने खुदावंद खुदा के आगे झुक कर सजदा किया।
और कुछ तोहफे तहाइफ जो लेके आए थे वो पेश किए। हमें क्रिसमस के मौके पर उस मसीहा के बारे में क्या करना चाहिए, हमारा क्या रिएक्शन होता है? हेरोदीस की तरह हम भी घबरा जाते हैं कि ये क्या, या हम जानने की कोशिश करते हैं और मजूसियों की तरह, इस वाइज मैन की तरह खुदावंद के आगे घिर कर उसको सजदा करते हैं और अपना आप पेश करते हैं, कुछ तोहफे तहाइफ उसके सामने लेके आते हैं और फिर उसकी हदायत पाकर उसकी हम पूजा करते हैं। लेट अस गिव हिम गिफ्ट्स ऑफ मनी फॉर हिज वर्क और स्वीट स्मेलिंग प्रेयर्स ऑफ एडोरेशन एंड रिक्वेस्ट, फ्रैकिंसेंस, गोल्ड और फिर मर भी उन्होंने पेश किया जो सैक्रिफिशियल सैक्रिफाइस है और सर्विस है जो हम खुदावंद खुदा के लिए दे सकते हैं सैक्रिफिशियली। आइए क्रिसमस के मौके पर उसको सजदा करें, उसके आगे वर्शिप करें और उसे जो भी हो सकता है उसके सामने तहाइफ पेश करें। गॉड ब्लेस यू।